इस पेड़ की छाल हमें सदियों से खिलाई जा रही है, लेकिन हमें पता ही नहीं है कि ये है क्या। और अब तो हम इसे खाना छोड़ भी नहीं सकते, क्योंकि अब ये हमारी जरूरत बन चुकी है। दरअसल इस पेड़ का नाम है सिनेमोमम वेरम। ये पेड़ ज्यादातर श्रीलंका में पाए जाते हैं और ये 3 से 4 साल में ही खाने लायक भी हो जाते हैं। लेकिन ये लोग हमें इस पेड़ की छाल खिलाने के लिए सबसे पहले इसकी ऊपरी कठोर छाल को छीलते हैं और फिर वो इसके अंदर की मुलायम छाल को बहुत ही सावधानी से काट कर निकाल भी लेते हैं। उसके बाद इस छाल को सुखाया जाता है, जो लगभग 1 हफ्ते सूखने के बाद हमारे खाने लायक हो जाती है, जिसे फिर दालचीनी के नाम से जाना जाता है। ये भी एक ऐसा चमत्कारी मसाला है जो हमारे खाने में 4 चांद लगा